मॉडर्न नर्सिंग और साइंटिफिक नर्सिंग रो प्रतिष्ठाता फ्लोरेंस नाइटेंगल तांको प्रति गोटे श्रद्धांजलि तांको आमे जानो एज द लेडी विथ द लैम्प तांकर जन्म दिवस होची 12th मे 1820 फ्लोरेंस नाइटेंगल को जेतेबेले आमे इवैल्यूएट करिया को जाउछु बा मूल्यांकन करिया को जाउछु सेतेबेले जे कोनोसी चरित्र किंबा पर्सनालिटी को मूल्यांकन करने समय हमको देखा पड़ो से पॉलिटिकल सोशल इकोनॉमिक कंडीशन कौन थिला कारण समस्त चिंता आइडिया थॉट फिलोसफी दर्शन जहाँ भी सब किसी डिपेंड करे से राजनैतिक अवस्था आर्थिक अवस्था एवं सामाजिक अवस्था उपर 1837 रु 1901 1837 रु 1901 पर्यंत पीरियड होची विक्टोरियन इंग्लैंड पीरियड सेतेबेले क्वीन विक्टोरिया राजत्व करुले इंग्लैंड रे तेणुक से पीरियड को कहा जाए विक्टोरियन इंग्लैंड सेतेबेले अवस्था कौन थिला ऑलरेडी इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन हो सारी शिल्प विप्लव हो सारी फ्यूडालिज्म चली जाइए फ्यूडालिज्म चली जाइए किंतु जो वैल्यूज गुड़ाक फ्यूडालिज्म रे भी थिला से गुड़ाक जाई नहीं नारी मानकर कौन स्थिति थिला से पीरियड रे विक्टोरियन पीरियड रे साम्राज्ञी थिले क्वीन विक्टोरिया अर्थात इंग्लैंड रो सबुठु उच्च पदवी रे थिले क्वीन विक्टोरिया जने स्त्री जने नारी किंतु साधारण नारी मानकर अवस्था कौन थिला तांकर वोट देवार अधिकार नथिला कि स्वामी को विरुद्ध रे केस करिवार अधिकार नथिला ना संपत्ति पर अधिकार थिला नारी केवल जेतेबेले विधवा हुए सेतेबेले सेही संपत्तिर अधिकारी हुए किंतु स्वामी जेतेबेले बंची था सेतेबेले नारी रो संपत्ति पर कोनोसी अधिकार नथिला नारी रो जीवन रे कोन लक्ष्य रोल थिला बाहावा एवं घर काम देखिबा बाहावा और पिला को जन्म देवा तांकर सेवा शुश्रूषा करिबा एवं घर काम देखिबा आ जो माने बाहा न होतले तांको समाज अति हीन चक्षुरे देखुतला आ से माने मूलतः पाठ पढ़ु नथिले अनएजुकेटेड आ केयर टेकर काम करथिले छोट छोट काम मेड सर्वेंट भलिया आ नारी माने पाठ पढ़ु नथिले एजुकेशन वाज नॉट ए नॉर्म सेते बेलका समाज रे नारी शिक्षार प्रचलन नथिला जदियो इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन हे जाइतिला यूरोप रे सेते बेलको ऑलरेडी आसी गलानी लिबर्टी फ्रीडम रो कांसेप्ट आसी गलानी किंतु नारी अवस्था कहीं परिवर्तन हो नाला फ्यूडालिज्म रे जो भी छोट छोट बिजनेस थिला किबा क्राफ्ट्स थिला सेटा घर भितर होतला तेणुक नारी माने घरे पुरुषों को साहाय्य करुले किंतु इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन जो प्रथम आसिला से ऑफिस खोलिला इंडस्ट्री खोलिला फैक्ट्रीज है तेरे पुरुष माने सब फैक्ट्रीज को चली गले नारी माने घरे रोतले अब से किसी काम नथिला से माने आइडल हेके रोतले एइथिला नारी मानकर सेही पीरियड रे जेतेबेले फ्लोरेंस नाइटेंगल कर युवावस्था सेही पीरियड रे आइछि 19th सेंचुरी रो शेष भाग रे एवं 20th सेंचुरी रो प्रथम भाग रे जाई नारी मानकर अवस्था रे किछि परिवर्तन आसिला तो क्रिटिक्स माने कहउछंती सेतेबेले कर ए वुमेन वाज इन्फीरियर टू ए मैन इन ऑल वेज एक्सेप्ट फेमिनिटी अर्थात नारी पुरुष ठारू सबु क्षेत्र रे कम थिले एवं केवल फेमिनिटी मतलब नारी सुलभ गुण रे ही छड़ा अन्य सबुतरे इन्फीरियर थिले हर प्लेस वाज इन होम नॉट इन द वर्ल्ड अफेयर्स नारी रो काम केवल घर भितरे थिला किंतु अन्य क्षेत्र रे कोनोसी क्षेत्र रे तांकर कोनोसी काम नथिला विक्टोरियन वुमेन एक्सपेक्टेड टू बी आइडल एंड इग्नोरेंट विक्टोरियन वुमेन माने नारी माने कर किसी काम नथिला कारण से घरे रोतले विशेष करी जो रिच फैमिली और मिडिल क्लास फैमिली सेमान को क्षेत्र रे होतला ए वुमेन मस्ट हैव थरो नॉलेज ऑफ म्यूजिक सिंगिंग ड्राइंग डांसिंग बिसाइड्स पॉजेस समथिंग इनर मैनर ऑफ वर्किंग अर्थात नारी को कौन कौन शिक्षा करिया कथा म्यूजिक शिखिबो गीत गाइबो ड्राइंग करिबो घर रे जो जिंसटा से सब करिबो ता संगे संगे
एटा भी एक्सपेक्टेड होतला नारी तार जो भल देखा जीवो भल पिंधिबो एवं एट्रैक्शन पुरुषर एट्रैक्शन वस्तु हो एई पीरियड रे जन्म नेइथिले फ्लोरेंस नाइटिंगेल तांको जन्म होइथिला फ्लोरेंस इटाली रे गोटे शहर फ्लोरेंस जोटा कि रेनेसा मूवमेंट जोटी होइथिला जोटी स्कल्पचर लियोनार्डो डा विंसी माइकल एंजेलो सब स्कल्पचर्स बहुत अच्छी सेठी फ्लोरेंस रे जन्म होइथिले तेणुक तांको ना बापा मा ना रखिले फ्लोरेंस ता पूर्व फ्लोरेंस ना एते प्रचलित नथिला झियो मानकर ना वर्तमान किंतु फ्लोरेंस बहुत कॉमन ना तांको परिवार थिला बहुत धनी परिवार सम्भ्रांत परिवार आ वेल कनेक्टेड फैमिली इंग्लैंड रो जेते पॉलिटिकल और ब्यूरोक्रेट्स सब थिले सेमान को संगे तांकर भलो संपर्क थिला तांको फैमिली रो तांको फेदर जने बापा जने लिबरल थिले किंतु मां कंजर्वेटिव थिले विशेष करी नारी शिक्षा क्षेत्र रे बापा चाहतले जे तांको झियो माने पाठ पढंतु किंतु मां तार विरोध करूथिले से पिला बेलु ही तांको पाठ पढा आरंभ कले मैथमेटिक्स फिलोसफी लिटरेचर क्लासिकल लिटरेचर सब पढिथिले से ग्रीक लैटिन इटालियन इतिहास भी पढुथिले आउ तांकर जोटे पाठ पढा जो अर्ली लाइफ जे से तो स्कूल जाउ नथले से तबले के नारी माने कि स्त्री झियो माने से घरे ही पाठ पढुथिले तापर पर से बहुत ट्रैवल भी करथिले ग्रीस जर्मनी इजिप्ट एभले जगह को भी जाइथिले आबू सिंबल टेंपल देखि से बहुत अभिभूत हो जाइथिले 17 वर्ष बयस रे आ सेही बयस रे ही से डिसाइड कर दिथिले जे मु गुट जने नर्स हेबी तांको परिवार लोके तार एगेंस्ट थिले कारण सेते बेले केही झियो बा नारी माने नर्स हेउ नथिले नर्स को गोटे ऑनरेबल प्रोफेशन नथिला ताको निम्न दृष्टि रे देखुथिले नर्स प्रोफेशन को सेते बेले कार सोशल कोड्स एफ्लुएंट इंग्लिश सोसाइटी रे नर्सेस को गोटे ऑनरेबल प्रोफेशन भाबे देखु नथिले किंतु से जतले थरे डिसाइड करिनेले जे मु नर्स हेबी आ सेटा ही कहले जे मो नर्स ही रहे ता परे परे विषय को बहुत बाहाबा पे भी प्रपोजल आसी भल भल प्रपोजल्स आसी किंतु से सब जाको मना कर दिछंती एवं गोटे जिद रे रहिथिले जे मो नर्स हेबी मोर गोटे बड़ काम अछि पृथ्वी को आसी मो गोटे काम करिया पई सेटा मु करिवि ये होची तांकर फैमिली होम नाइटिंगेल्स नर जोटा की अच्छी लंडन रे इटा वर्तमान गोटे स्कूल को स्कूल चली सेठी स्कूल को दान कर देथिले तांको फैमिली ए घर रो आकार रो देखि पारथु जे से केते धनी आ एफ्लुएंट फैमिली थिले ये होची आबू सिंबल टेंपल जोटा की अच्छी इजिप्ट रे ए एते बडो टेंपल को देखि कि से बहुत अभिभूत हो जाइथिले आ कहिथिले जे इट इज सो सिंपल सो इनोसेंट सो चाइल्डिश sublime in the style of intellectual beauty intellect without defect आ सेतबेले एसे डिसाइड करथिले जे मो नर्सिंग प्रोफेशन नेबी सेतबेले नर्सिंग करियर कोन थिला सेतबेले कोनोसी ट्रेनिंग नथिला नर्सिंग रे फॉर्मल नर्सिंग ट्रेनिंग कोठी हेले अवेलेबल नथिला कि कोनोसी स्कूल कॉलेज नथिला नर्सिंग कॉलेज नथिला कि नर्सिंग स्कूल नथिला तांको बापा मां नर्सिंग करियर रा विरुद्ध थिले कारण सेतबेले कर सोशल नॉर्म नथिला जे नर्सिंग जे माने नर्सिंग नर्स होंतु और नर्सिंग वाज नॉट एन ऑनरेबल करियर किए होतले सेतबेले नर्स रोगी मान को सेवा करिया पे किए आसुतले विडोस किबा चाकरानी माने जो मान का पई अन्य किछि लिविंग रो व्यवस्था नथिला कि आउ किछि इनकम रो सोर्स नथिला से माने बाध्य हे नर्स होतले चार्ल्स डिकेंस तांका नोवेल रे तो गोटे जगह रे लिखिसथि सेटिका सेतबेले का नर्सेस मान का विषय रे से माने इनकॉम्पिटेंट नेग्लिजेंट अल्कोहलिक करप्ट से माने कॉम्पिटेंट नथिले एवं काम रे हेळा करूथिले एवं विशेषतः मद्यप से पीरियड रे से गोटे शॉर्ट ट्रेनिंग नेले नर्सिंग रे जर्मनी रे 4 मास पई जर्मनी रु फेरिया परे परे से इंस्टीट्यूट फॉर केयर फॉर सिक जेंटलमैन रे जॉइन कले आ सेठी गोटे वर्ष भीतर सेठी सुपरिटेंडेंट हे गेले या संगे संगे स्टार्ट हो जाइतिला 1853 रे क्रिमियन वार 1853 रु 1856 हितला क्रिमियन वार ए क्रिमियन वार कोन क्रिमियन वार रे गोटे पटे थिला रशिया आ गोटे पटे थिला टर्की युद्धर कारण कोन ना पैलेस्टाइन रे जो क्रिश्चियंस माने रहउतले सेठी ऑर्थोडॉक्स क्रिश्चियंस थिले
रोमन कैथोलिक ख्रिस्टियन थिले। रशिया कहउतला जे से ताको जो जो ग्रुप को सपोर्ट करथिला से माने होचंती ऑर्थोडॉक्स क्रिश्चियन। से कहउतला जे ऑर्थोडॉक्स क्रिश्चियन मानकर राइट्स नाही जेरुसलेम रे, तांको राइट दिया जो दरकार। टर्की साको सपोर्ट करथिला रोमन कैथोलिक्स को। तेबे एटा केवल नाम मात्र खाली जे धर्म भित्तिक, किंतु उद्देश्य अलग अलगा के हितिला, निजर पावर देखेबा, निजर साम्राज्य विस्तार करिबा। त ए युद्ध कोठी होतला, ए यूक्रेन जो आज जोठी हमें देखुचे यूक्रेन और रशिया भितर युद्ध होची, ए एरिया रे ए युद्धटा होतला। क्रिमियन वार, ब्लैक सी पाखरे ए जगह युद्ध होतला। ए युद्ध पृथ्वी रे गोटे अलगा धरणर युद्ध थिला, किंतु ता पूर्वरु केते एते बड़ युद्ध केबे हेइ नथिला। कारण ए युद्ध रे मोटर शेल्स व्यवहार हला, ता फळे बहुत जो सैनिक माने वुंडेड हेले। आ सेई जो वुंडेड सोल्जर्स माने से माने ब्लैक सी देखि कोने आस्तले हॉस्पिटल को टर्की रे। एठू वुंडेड सोल्जर को टर्की पहुंचिया पई लागि जाउतला 2 वीक्स। एठी हॉस्पिटल थिला टर्की रो जो इस्तानबुल अछि से पाखे गोटे स्कोटारी गोटे जागा थिला जोठी से हॉस्पिटल थिला। तबे टर्की को सपोर्ट करथिले यूके आ फ्रांस आउ सार्डिनिया करके गोटे देश। ए तीनटा देश टर्की को सपोर्ट करथिले। तो जो यूके रो जो बेस हॉस्पिटल थिला ये थिला स्कोटारी रे। जेतेबेले युद्ध आरंभ हला, युद्धर खबर सब बाहरला लंडन रो गोटे टाइम्स पत्रिका अछि, से पत्रिका रे बाहरथला। से पत्रिका लिखला जे क्रिमियन वार हॉस्पिटल इज ए किंगडम ऑफ हेल। तार अवस्था बहुत शोचनीय। सेठी रोगी मान को रहया पे जगह नाही। गोटे रोगी रो अन्य गोटे रोगी को डिस्टेंस थिला हार्डली 18 इंच। आ कोनसी अपरिष्कार अवस्था रे से माने पड़ी रहिथिले। निज मलमूत्र ऊपर वास्तवता पड़ी रहिथिले। तांको केयर करिया पे केही नथिले। এই পিরিয়ডে কোন হলা জনে ওয়ার জর্নালিস্ট ଥିଲେ जे कि पृथ्वी रो प्रथम वार जर्नलिस्ट विलियम रशल क्रिमियन वार फील्ड रो रिपोर्ट करूथिले। विलियम रशल को रिपोर्ट जब जतले बाहरला टाइम्स मैगजीन रे जे सेठी केते वुंडेड आछुंती, केते वुंडेड बहुत वुंडेड मरि जाउछंती, सेतबेले गोटे सेंसेशन क्रिएट हे गला लंडन रे जे सेतबेले कर इंग्लैंड रो जे वार सेक्रेटरी थिले सिडनी हर्बर्ट रिक्वेस्ट कले फ्लोरेंस नाइटिंगेल को कि आपण गोटे टीम दे जानतु, नर्सेस टीम नै करी वार को से हॉस्पिटल को जानतु। तो 1854 रे 39 वॉलंटियर्स नर्सेस को दे करी फ्लोरेंस नाइटिंगेल पहुंचले स्कोटारी, जोटा कि इस्तानबुल पाखरे। तांका संगे आउ 19 जण कैथोलिक नर्सेस भी थिले। से तळे जाके सेठी पहुंचले, से देखले हॉरिफिक कंडीशन, मिलिटरी हॉस्पिटल रो अवस्था बहुत सांघातिक। ताको से ना देथिले किंगडम ऑफ हेल। ऑफिशियल इंडिफरेंस अर्थात सेठिकार जो इंचार्ज जो माने थिले से माने कोनोसी अटेंशन दउ नथिले। ऑफिशियल इंडिफरेंस, मेडिसिन सप्लाई ठीक नथिला, और जो परिमल अवस्था बहुत खराब थिला, पुअर हाइजीन, ओवरक्राउडिंग, स्वेर सब जो स्वेरेज थिला से स्वेरेज सब ब्लॉक हे की पड़ी थिला। वेंटिलेशन नथिला कौन, और मास इन्फेक्शन बहुत, जो विशेष करके जो इंजुरी आसते सब लैसरेटेड इंजुरी सेगुड़ा सब इन्फेक्शन हो जाउतला, कारण प्रॉपर केयर नथिले किंबा तार ड्रेसिंग चेंज हो नथिला। जहाँ किछि मेडिकल स्टाफ थिले से बहुत कम थिले। तो फ्लोरेंस को से पीरियड रे से जगह रे कौन सब चैलेंजेस थिला, सेतबेले केही क्वालिफाइड नर्स नथिले। फ्लोरेंस सांगरे जो माने जाइथिले से माने भी क्वालिफाइड नर्स नथिले। डॉक्टर्स भी बहुत कम संख्या रे थिले सेठी। सेतबेले को जर्म थ्योरी और आसी नै, जर्म थ्योरी आसी किंतु ताको एक्सेप्टेड हेइ नथिला। जेतबेले रॉबर्ट कॉच एंथ्राक्स बाहर कले 1877 रे, आ लुई पास्चर को इन्वेंशन हला, तापरे जाय कि जर्म थ्योरी एक्सेप्टेड हला। ता पूर्व कौन भावतले जे स्पॉन्टेनियस जनरेशन, अर्थात जो जर्म्स गुड़ा होउची से गुड़ा आपे आपे होउची, गोटे जर्म आउटे जर्म आसु नांती,
बट स्पॉन्टेनियस जनरेशन ही होची आपे आपे वन पैथोजन वन डिसीज रो कांसेप्ट ही नथिला गोटे पैथोजन गोटे बेमारी करूची से कांसेप्ट आसी नथिला एंटीबायोटिक्स तो सेतबेले किछि नथिला एंटीबायोटिक्स बहुत परे आसिला जेतबेले अलेक्जेंडर फ्लेमिंग पेनिसिलिन बाहर कले 1928 पे जाके आसिला जो सर्जिकल टेक्निक्स चलतिला सेतबेले विशेष मिलिटरी हॉस्पिटल रो मूल काम होची सर्जरी करबा किंतु स्टेराइल सर्जिकल टेक्निक से तबले पर्यंत आसीनी 1867 रे जाके लिस्टर बाहर कले स्टेराइल सर्जिकल टेक्निक से तबल का जो थ्योरी थिला होची मियाज्मा थ्योरी जते रोग होची तार कारण होची स्टेल लेयर मेडिकल साइंस डेवलप हे नथिला हाइजीन और सैनिटेशन रो कांसेप्ट ही नथिला तो सेही जो स्कूटारी हॉस्पिटल रे डेथ रेट बहुत ज्यादा बेसी थिला आ तार कारण कहउचंती फ्लोरेंस नाइटिंगेल तांको खाइबा ठीक रे दिया जो नथिला तांको पुअर न्यूट्रिशन सप्लाईज ठीक नथिला मेडिसिन्स नथिला प्लस जो एनवायरनमेंट थिला स्टेल एयर वेंटिलेशन नथिला ना लाइट थिला तापरे सोल्जर्स माने जो माने भी तांको सेवा करथिले से माने ओवरवर्क ए सब रेकमेंडेशन करके से पठेले सेठिकार चित्र देई पठेले फ्लोरेंस नाइटिंगेल टू वार सेक्रेटरी बाकू तापरे गोटे प्री फैब्रिकेटेड हॉस्पिटल सेठी पहुंचला फ्लोरेंस और सैनिटेशन कमिश्नर पहुंचले 1855 रे स्कूटारी सैनिटेशन कमिशन जो आसिले से तांकर गोटे टीम लेके आसिले सैनिटेशन टीम जो माने एक्सपर्ट इन सैनिटेशन से माने सब स्वेरेज सब सफा करिबा परे डेथ रेट जोटा थिला 42% सेठी से 2% को आसी गला बहुत कमी गला सैनिटेशन करिबा परे प्रथमे जेतबेले फ्लोरेंस नाइटिंगेल जगी सिटी पहुंचले स्कूटारी सिटी जो आर्मी डॉक्टर्स थे से तांको एक्सेप्ट करि पारलेनी से माने तांको काम देलेनी फ्लोरेंस 5 दिन पर्यंत अपेक्षा कले जे से तांको टीम संगे नै की अपेक्षा कले 5 दिन पर देखा गला जे एका संगे 1000 वुंडेड पेशेंट आसी पहुंची जति बाध्य ही आर्मी डॉक्टर्स तांको सेवा तांको सहायता मांगले से प्रथमे आरंभ कले काम जे स्क्रबिंग ऑफ द फ्लोर्स जो फ्लोर्स गुड़ा अच्छी घसी घसी सफा करले जेति लिनेन थिला बेडशीट टॉवल्स ताकू सब सफा कले चदर ए सब सफा कले और जेति पेशेंट थिले समस्त को बादिंग कले तांको परिष्कार कर देले तांको कपड़ा परिवर्तन कर देले तांकर जो वुंड्स थिला से डेली ड्रेसिंग से आरंभ कले और देखिले जे जेंति तांको प्रॉपर फूड मिले मेनली तांको काम थिला ए सब सैनिटरी मेजर्स ए सब खबर जेतबेले पहुंचला लंडन टाइम्स पत्रिका रे बाहरला टाइम्स पत्रिका रे बाहरला जे फ्लोरेंस वुड वॉक अमंग द बेड्स एट नाइट चेकिंग विथ द वुंडेड मैन विथ ए लाइट इन हैंड सेतबेले तांको ना दिया गला द लेडी विथ द लैंप फ्लोरेंस कोन करथले राती रे गोटे लैंप नै वार्ड रे बुलुतले जेतबेले समस्त सोई पडतले सेतबेले से देखिया को जाउतले जे वुंडेड पेशेंट्स माने केमिति अछंती तांकर दुख दशा बुझिया पई सेही गोटा को जो पिक्चर थिला सेही पिक्चर को नेकी तांकर ना हेगला द लेडी विथ द लैंप सुना जाए जे जेतबेले से वार्ड को जानती एवं लैंप धरि के जानती तांकर लैंप रे जो छाई पड़े से छाईटा को भी छुई करी पेशेंट माने किस करतले अब कहतले जे ये होचंती हमर परी एंजल ऑफ क्रीमिया खाली सेति कि नहे से पेशेंट मान को पाखे बसी तांको फैमिली को चिठी लिखुतले तांको सांत्वना देउतले और ए क्रीमियन वार रो लास्ट पीरियड रे तांको क्रीमियन फीवर हेगला सेतबेले जणा नथला क्रीमियन फीवर कोन किंतु वर्तमान जो सिम्पटम्स रु डॉक्टर्स माने भाबुचंती जे तांको हुए तो ब्रुसेलोसिस हुआ हेतिला तपरे मार्च 30th 1856 रे ट्रीटी ऑफ पेरिस हला पेरिस रे जो ट्रीटी पर युद्ध बंद हेगला क्रीमिया युद्ध बंद हेगला किंतु ई मार्च 30th रे से फेरिले नि लंडन से रहिले सेठी जेतबेले पर्यंत पूरा हॉस्पिटल बंद नै हेची सब पेशेंट डिस्चार्ज नै हेचंती अगस्त 7th 1856 रे जेतबेले स्कूटारी हॉस्पिटल पूरा क्लोज हे गेला सेतबेले से लंडन फेरले सेतबेले को से घरे घरे परिचित इंग्लैंड रे आ से गोटे हीरोइन हे जाइतिले इंग्लैंड रे किंतु से चाहू नथले जे गोटे लाइमलाइट आसिया पई से बहुत विनम्र थिले और से सेति पई ट्रैवल कले एनोनिमसली गोटे फॉल्स नेम रे ट्रैवल कले आ जेतबेले पहुंचले से
लंडन रेलवे स्टेशन रे रेलवे स्टेशन से जेतबेले जाउछंती घर को सेतबेले भी चाली चली जाउछंती ए होची टर्किश लैंप जोटा को फॉरेस्ट नाइटिंगेल व्यवहार करुथिले जेते स्कल्पचर आपण देखिबे लंडन रे मध्ये जो स्कल्पचर अछि फ्लोरेंस नाइटिंगेल को से केवल गोटे बती किंबा गोटे लंठन देखा जायछि किंतु ए टर्किश लैंप कोठी देखा जाय देखै नांती कारण जे से आर्ट करिछि से होते जानि नथिले जे टर्किश लैंप केमति से गोटे अलगा प्रकार से सेटा ये होची प्रकृत टर्किश लैंप फ्लोरेंस नाइटिंगेल का जो अवदान अछि एनवायरमेंटल थियरी को से कहले जे एनवायरमेंटल लागि ही बेसी ये रोगर कारण और तार होची वेंटिलेशन warming, light, cleanliness, health of the house, bed and bedding, personal cleanliness, variety, offer of hope and advice, food, observation. क्रिमियन वार जेतबे सरी गला तापर से ऑलरेडी बेडरिडन हे जाइथिले तांको ब्रुसेलोसिस किंबा और क्रोनिक फैटिक सिंड्रोम हो जाइथिला से प्राय 20 वर्ष पर्यंत सेंती बेडरिडन हे कि रहिथिले किंतु से फेरिया परे परे तांको क्वीन विक्टोरिया तांको देखा करिया को डाकिथिले एवं क्वीन विक्टोरिया तांको गोटे अवार्ड भी देथिले आ अवार्ड संगे संगे किसी अवार्ड मनी मिलिथिला सी डोनेशंस आ अवार्ड मनी देई करी सी गोटे प्रथम वर्ल्ड रो नर्सिंग स्कूल खोलिले सेटा होची नाइटिंगेल नर्सिंग स्कूल जोटा कि सेंट थॉमस हॉस्पिटल रे 1860 रे आरंभ होला ये प्रथम सेकुलर नर्सिंग स्कूल इन द वर्ल्ड सी फाउंडर ऑफ द मॉडर्न नर्सिंग रो आगु कांसेप्ट ही नथिला कि नर्सिंग ट्रेनिंग रो कोनसी कांसेप्ट नथिला साइंटिफिक नर्सिंग से उठु आसिला केवल जे नर्सिंग प्रति तांकर अवदान थिला ता नुहे तांकर अन्य बहुत क्षेत्र रे तांकर अवदान थिला से बेडरिडन हेतिले किंतु घर बसी घरे रही रेकमेंडेशन होतले लेखा पढ़ा करूतले आ कंटीन्यूअसली जो इंग्लैंड रो जेते सब पब्लिक हेल्थ ऑफिशियल्स अछंती आ गवर्नमेंट अथॉरिटीज अछंती तांक संगे कांटेक्ट रे थिले इंग्लैंड रो जेते आर्मी हॉस्पिटल्स अछि तार सैनिटेशन केमती इंप्रूव होबो इंग्लैंड रो जो रूरल एरिया इवन टाउन्स रे केमती सैनिटेशन इंप्रूव होबो तापा भी बहुत काम करथिले तांकर अवदान अछि फीमेल पार्टिसिपेशन इन वर्कफोर्स और प्रोस्टिट्यूशन लॉ एबोलिशन रे फ्लोरेंस नाइटिंगेल जने स्टैटिस्टिशियन मध्य थिले से जब स्कूटारी रे थिले स्कूटारी हॉस्पिटल रे सेठी जेते कि पेशेंट्स एडमिट होतले एवं जो पेशेंट्स मरुतले समस्त रेकॉर्ड रखुतले प्रतिदिन केते एडमिशन हेले केते डेथ हला एवं कौन कौन कारण रु डेथ हला से ताको दिभाग कर देथिले गोटे होची वुंड्स रु एवं द्वितीयटा होची अन्य कारण विशेष करके इन्फेक्शन जेमति कि टाइफॉइड कॉलेरा से ए चार्ट रे देखौछन एटा गोटे हिस्टोग्राम ए हिस्टोग्राम रे प्रत्येक बार हला गोटे गोटे मासर से देखले जे गोटे पीरियड रे डेथ्स बहुत बढ़ी जाइतला 42% 100टा पेशेंट जदी एडमिट होतले तार 42 जन मरि जाउतले एटा गोटे बहुत हाई फिगर तापर देखा गला जेते बेले से सैनिटरी कमीशन आसी के पहुंचले सैनिटरी इंप्रूवमेंट हला ड्रेन गोटा को क्लियर हो गेला वाटर सप्लाई इंप्रूव हला फ्रेश एयर आतिला तापर पर जाई कि 2% पे पहुंच गेला डेथ रेट पहुंच गेला से स्कूटारी डेथ के कहउतले साइड इतरे कहउछन जे सिंपल सैनिटेशन इंप्रूवमेंट्स कैन सेव लाइव्स आगुटे तांकर अवदान अछि ये पोलर एरिया डायग्राम बा कॉक्सकॉम ग्राफ कहउछु हमें ये टिके डिफरेंट फ्रॉम पाई चार्ट रे गोटे सर्कल थाए एवं ताको भाग भाग करते परसेंटेज एटा एतिकी किंतु ये टिके अलगा कॉक्सकॉम चार्ट एटी से देखौचंती एटा होची बिफोर सैनिटरी कमीशन ये होची आफ्टर सैनिटरी कमीशन आसीबा पूर्वरु ए चार्ट सैनिटरी कमीशन आसीबा परे ए चार्ट प्रति मास रे केते डेथ होची सेटा सब ये देखै छथि ए टोटल टा होची गोटी मास रो डेथ यार एरिया रिप्रेजेंट करिवो केते डेथ हेची ए भितरे ए जो पिंक एरिया हला एटा हला उंस लागि हेची एगोटा होची
बीमारी लगी कौन गोटे डिसीज है जैसे कि टाइफॉइड कलेरा ये सब भी बहुत थिला सेतबेले ये ब्लैकटा होची अन्य कारणरू सेठी देखले जे उन्स अपेक्षा अन्य कारणरू डेथ रेट होची 10 गुना अधिका आउ ये बिफोर सैनिटरी कमीशन ये आफ्टर केमिति कमी गला केमिति सैनिटाइजेशन मेजर नबा परे डेथ रेट कमी गला एथरे देखि पाछथि एई भलिया डायग्राम आगु केबे नथिला कस्कम डायग्राम बा पोलर एरिया डायग्राम होची फ्लोरेंस नाइटिंगेल को अवदान से बहुत अवार्ड्स पाइथिले ऑर्डर ऑफ मेरिट प्रथम महिला जे के ऑर्डर ऑफ मेरिट पाइथिले क्वीन कठरू और ब्रिटिश स्टैटिस्टिकल एसोसिएशन रो फेलोशिप प्रथम महिला से पाइथिले फ्लोरेंस और इंडिया फ्लोरेंस को इंडिया संगे कौन संपर्क थिला कौन अवदान थिला तांकर एटा हमें बहुत पाइबानी अन्य जगह रे तांकर जो वॉल्यूम कलेक्टेड वर्क्स अछि 16 टा वॉल्यूम सेतरे ए विषय चर्चा हिछि फ्लोरेंस नाइटिंगेल प्रथमे आर्मी जो हॉस्पिटल्स के ऊपर काम करथले सैनिटेशन मेजर्स ऊपर सेतेबेले से इंटरेस्ट नेले जे इंडिया रे जो आर्मी अछंती तांकर जो ब्रिटिश ट्रूप्स अछंती सेही हॉस्पिटल रो कोन अवस्था अछि तांको कोनोसी सपोर्ट मिललानी ब्रिटिश अथॉरिटी मानक ठारू से निजे निजे चेष्टा करी गोटे पब्लिश कले गोटे रिपोर्ट से देखेले जे डेथ रेट इन द ब्रिटिश आर्मी हॉस्पिटल्स इन इंडिया 1000 पेशेंट रे 69 मरथले सेतबेले कोनोसी वार नथिला किंतु खाली सिविल पीरियड रे भी एते डेथ्स बहुत बेसी विशेष करी कहीं की होतला डेथ ना ओवरक्राउडिंग बेड वाटर पुअर हाइजीन अगेन से सैनिटेशन मेजर्स नथिला आर्मी हॉस्पिटल जो गुडा को इंडिया रे थिला सेति ए अवस्था थिला से पुणी कहउचंती जो आर्मी थिले इंडिया रे ब्रिटिश आर्मी तांका भीतर दुई भाग करबे हमें ब्रिटिश नेशनल्स और नेटिव्स माने इंडियन ट्रूप्स को अवस्था आउरी खराब थिला से कहउचंती सेमानकर ना बारक थिला ना लेट्रिन थिला ना गाधेबा पे कोडी रास्ता भी थिला व्यवस्था थिला ना किचन थिला तापर गोटे तांकरी प्रचेष्टा फल रे गोटे इंडियन सैनिटरी कमीशन रिपोर्ट बाहरला जो थे 2028 पेज रो रिपोर्ट अछि 2 वॉल्यूम रे पब्लिश हला से तापर से रिपोर्ट रे पुनी 29 पेजेस रो गोटे ताको रिकमेंडेशन देथिले से सेतरे कहउचंती खाली आर्मी रो हेल्थ ही नहीं लोकंकर भी हेल्थ संगे ता संगे एका संगे जीवा कथा लोकंकर भी सैनिटरी कंडीशन इंप्रूव करिया पड़िबो इंडिया रे 1864 रे सैनिटरी कोड इंडिया पे आसला जो थरे की वाटर सप्लाई ड्रेनेज सैनिटेशन बैरक रो केमते होवा कथा हॉस्पिटल रो कंडीशन केमते होता से सब डिटेल्स रे आसला एई 1863 रु 1873 10 वर्ष भितरे आर्मी सैनिटरी कोड आसीबा परे मोर्टालिटी ऑफ सोल्जर्स reduced from 69 to 18 per 1000 10 वर्ष सैनिटरी रिफॉर्म करिया परे मोर्टालिटी रेट कमी गला से कोन स्टैटिस्टिकल स्टडी भी करथिले सैनिटेशन इन रूरल इंडिया पब्लिक हेल्थ एक्ट इंडिया पे जोटा आस्तला 1874 रे सेथरे भी तांको योगदान थिला खाबलो जे हेल्थ विषय रे रखथिले से आनमे से इंडिया रो एग्रीकल्चर इंडिया रो क्लाइमेट गर्ल्स एजुकेशन फेमिन पॉवर्टी और ब्रिटिश एडमिनिस्ट्रेशन जो एपाथी थिला से सब जगह भी स्टडी करथिले और ताको लिखिथिले मैट्रेस फेमिन विषय रे से कहउचंती we do not care for the people of India we माने होची जे ब्रिटिश गवर्नमेंट they do not care for the people लोकन को पई इंडिया भारत वर्ष लोकन पई तांकर कोनसी केयर नाही से कहउचंती 5 and 6 millions have perished then in this murderous famine रे प्राय 50 to 60 लाख लोक मरि जंती से कहउचंती एई फिगर एगोडा को केवल ब्रिटिश गवर्नमेंट पई फिगर्स खाली पेपर रे रहिबा फिगर्स और प्रिंट आम पई तापरे कहउचंती हाउ कैन वी रियलाइज व्हाट द मिजरी इज ऑफ एवरी वन ऑफ दोस फिगर्स ए लिविंग सोल स्लोली स्टार्विंग टू डेथ ए जो फिगर 50 से 60 लाख ए प्रत्येक जने जने व्यक्ति गोटे लिविंग सोल आ से माने धीरे धीरे मरिचंती कारण माल न्यूट्रिशन रे मरिचंती तांको खाइबा को मिलेनी फेमिन रे मरिचंती
तापर कहउछन्ती ब्रिटिश अथॉरिटी कोन काम थिला सेते बेले व्हाट वी आर एंगेज टू डू वाज टू प्रिवेंट डाइंग फ्रॉम फेमिन आमर दायित्व थिला जे से माने केमिति फेमिन रु मरिबे नै तांको केमिति खाद्य जोगाइबा खाद्य कोन सफिशिएंट थिला से कहउछन्ती खाद्य सफिशिएंट थिला व्हाट वी हैव डन किंतु आमे कोन करिछु इन मेनी पार्ट्स 1/4 हैव डाइड ता अर्थ 25% लोक अनेक जगह रे मरि जाइछन्ती केस सिस्टम विषय से कौन कहूँ इंडिया रो केस से अपील करछन्ती इंडियंस को not to let caste interfere with your duty to all your fellow creatures तापर कहउछन्ती भारत वर्ष जो पुराना सभ्यता जो थरे की वेद अछि वेद रे कोठी लेखा है जे डिस्टिंक्शन बिटवीन caste कथा तापर गर्ल्स एजुकेशन विषय कहउछन्ती Men of the highest authority have said that if the money spent in teaching your men in India in the dead languages were spent in educating girls to be women all over the country, India would be saved in health, life and matters domestic. यदि नारी शिक्षा दिया जाय था जो पैसा अन्य जो अर्थ खर्च होउची तेबे भारत वर्ष रो हेल्थ रो बहुत इंप्रूवमेंट है जाय एग्रीकल्चर हायर एजुकेशन विषय से कौन कहउछन्ती से कहउछन्ती एग्रीकल्चर रे साइंस टेक्निकल एग्रीकल्चरल सैनिटरी साइंस इनटू हायर एजुकेशन इन इंडिया हायर एजुकेशन रे जदी टेक्निकल एजुकेशन एग्रीकल्चर एजुकेशन सैनिटरी साइंस विषय बेसी जोर दिए थंते दबा दरकार वर्तमान तापर सेही पीरियड रे ऑलरेडी 1857 रे सिपाही म्यूटिनी ही जायछि से सिपाही म्यूटिन को देखि कि से कहिसंती डम शैल स्पीक माने जो पर्यंत जो माने आज पर्यंत मुक थिले से माने बर्तन कथा कहिबे डेफ शैल हियर माने ब्रिटिश अथॉरिटी को से कहउछन्ती डेफ जे बधिर जे कथा सुन नथिले से बर्तन सुनिया पे बाध्य हेबे द टाइम हैज नाउ कम समय आसी जायछि ए ट्रेमेंडस वेव इज रोलिंग ओवर India which we cannot colonize and which unlike the colonies has the land question in all its intensity पुणी कहउछन्ती there is no country in the world for which there is so much of only let us do it आमे एभली कोनसी देश नाही जा पे किछि होप नाही आ आमे ता पे किछि करिबा जेतबेले बॉम्बे सैनिटेशन एक्ट आसी सेतबेले गोटे एक्स्ट्रा टैक्स पका गला बॉम्बे लोकन प्रति सेतबेले से कहउछन्ती पीपल आर पुअर लोक गरीब अछन्ती पुणी ता सैनिटेशन एक्ट आनिबा पे ता पर गोटे एक्स्ट्रा टैक्स जदी पकेबे से माने केमिति देबे आज जेतबेले आमे फ्लोरेंस नाइटिंगेल को मने पकाउछे के तांकर जो कैरेक्टर्स तांकर जो अचीवमेंट्स थिला से भितरे मूल कथा होची जे से थिले फाउंडर ऑफ मॉडर्न नर्सिंग एजुकेशन रो फाउंडर नर्सिंग ट्रेनिंग को गोटे ऑनरेबल प्रोफेशन देले ता संगे संगे थिले पब्लिक हेल्थ स्पेशलिस्ट हाइजीन सैनिटेशन कंसर्न फॉर कॉमन सोल्जर एंड कॉमन मैन साधारण सैनिक एवं साधारण लोकन को पई तांको कंसर्न थिला आ स्टैटिस्टिक्स रे तांकर अवदान थिला कॉस्कम ग्राफ आ से भारत वर्ष रो जने ट्रू फ्रेंड थिले आ विक्टोरियन एरा रो फेमिनिज्म रो गोटे सिंबल आ सबुठ बड़ कथा से गोटे ह्यूमैनिटेरियन थिले फ्लोरेंस नाइटिंगेल को नारे अनेक अवार्ड्स अछि फ्लोरेंस नाइटिंगेल प्लेज आज समस्त नर्सिंग जो माने पढुचंदी से माने पास आउट कला परे नियंती तांको जन्मदिन इंटरनेशनल नर्सिंग डे हिसाब रे पालन करा जाय से बहुत बही लिखिथिले तांको पब्लिकेशन टोटल पब्लिकेशन मिसेले 200 खंडे हबो आ तांको कलेक्टेड वर्क 16 टा वॉल्यूम तांको जो बही प्रथमे लिखिथिले नोट्स ऑन नर्सिंग से आज भी प्रयोज्य 150 वर्ष हे गराणी एबे भी सेटा नर्सिंग मानकर बाइबल से गोटे नोवेल लिखिथिले कैसेंड्रा जोटे की विक्टोरियन नारी मानकर अवस्था ऊपर थिला आ गोटे लिखिथिले एवरी वर्स ये हॉस्पिटल रिफॉर्म ऊपर प्रोफेशनल नर्सिंग आ नारी मानकर कोन क्षेत्र भूमिका आज भी फ्लोरेंस नाइटिंगेल को रेलेवेंस अछि इंडिया प्रति भारत वर्ष रे पब्लिक हेल्थ सिस्टम को जदि हमें देखिबा हमरो हॉस्पिटल रा कंडीशन कोन पैंडेमिक रे हमें देखिले केमिति ऑक्सीजन रो अभाव थिला ड्रग्स रो अभाव थिला मेडिसिन रो अभाव थिला एम्बुलेंस रो अभाव थिला इंफ्रास्ट्रक्चर नाही पब्लिक हेल्थ सिस्टम रो
आमे नेग्लेक्ट करछु 70 वर्ष हे गला पर भी 75 इयर्स हला पर भी आमे हमर पब्लिक हेल्थ सिस्टम इम्प्रूवमेंट हेनी आज हेल्थ गोटे कमोडिटी हम देश रे हेल्थ इज नॉट ए राइट हेल्थ गोटे अधिकार नुहे मौलिक अधिकार नहीं कॉर्पोरेट हॉस्पिटल्स बहुत गुडी आसी जाइछि धीरे धीरे सरकार पब्लिक हेल्थ सिस्टम बा पब्लिक हॉस्पिटल्स को जो गवर्नमेंट हॉस्पिटल को इंपोर्टेंस कम दउछंती किंतु कॉर्पोरेट हॉस्पिटल्स रो मूल लक्ष्य कोन से लक्ष्य होची प्रॉफिट से माने केबे देखंती नै जे से माने पेशेंट करो कोन बेनिफिट हो सेटा देखंती नै तांकर कॉर्पोरेट हॉस्पिटल रो मूल लक्ष्य हला प्रॉफिट स्टाफ शॉर्टेज डॉक्टर का अभाव नर्सेस का अभाव सैनिटेशन हाइजीन ये आज भी हमारा प्रॉब्लम आज भी अनेक जगह रे पानी मिलुनी क्लीन वाटर तो छाड़ी दियंतु खाली पानी पाई लोक 2 किलोमीटर 3 किलोमीटर चली चली जीवा पे पडुची क्लीन एयर नहीं लेट्रिन्स नहीं आज भी ओपन एयर डेफिकेशन चली छी इवन सिटीज मान करे जो सिटीज गुडक डिक्लेयर हे छी जे से माने ओपन एयर डेफिकेशन नहीं बोली फ्री सेठी भी ओपन एयर डेफिकेशन चली छी सेठ में आज हमको स्वच्छ भारत योजना आने को पड़ेगा आउ भारत वर्ष रे स्टेटस ऑफ वुमेन कोन नारी रो इंप्रूव करी छी किंतु अवस्था वर्तमान भी कोन कोन अछि अनेक जगह रे ता चिंतार विषय आज भी ड्रॉप्स होची फेमिन होची विभिन्न इंटीरियर रे हमें खबर आसुची जे मालन्यूट्रिशन रछि हंगर डेथ्स होची खाइबा को न पाई लोक मरुचंती फ्लोरेंस नाइटिंगेल को ट्रिब्यूट देवा बजाय कि जने पोएट एच.डब्ल्यू. लॉन्गफेलो से लिखिछंती सांता फिलोमेना सेंट फिलोमेना लो इन दैट हाउस ऑफ मिजरी इन दैट हाउस ऑफ मिजरी इन दैट हाउस ऑफ मिजरी माने सेई जो हॉस्पिटल स्कूटारी रो हॉस्पिटल जोठी की मिजरी थिला लोक वुंडेड सोल्जर्स मान का मिजरी ए लेडी विथ ए लैंप आई सी पास थ्रू द ग्लिमरिंग ऑफ ग्लूम से दुख भितर से जाउथले से and flit from room to room. A lady with a lamp shall stand in the great history of the land. A noble type of good, heroic womanhood. ये थला तांका सिमेट्री 1910 रे तांका डेथ हे थला तांका डेथ परे परे ब्रिटिश गवर्नमेंट चाहिले तांका गोटे राजकीय सम्मान देकी तांका फ्यूनरल करिया पे किंतु तांका फैमिली कहला जे तांकर विश को सम्मान दे करी फ्लोरेंस नाइटिंगेल चाहू नथिले गोटे रॉयल सेरेमनी पई से चाहते गोटे सिंपल फ्यूनरल तेणु कि तांको फैमिली सेटा को एक्सेप्ट कलेनी आ तांको तांका निजर जो फैमिली बरियल ग्राउंड अछि सेठी तांको समाधि दिया गला आ सेही समाधि पीठ देखिबे जहा लेखा अछि F.N सिंपल फ्लोरेंस नाइटिंगेल भी लिखा है नि F.N से कहउतले जे आई डोंट वांट टू बी रिमेंबर्ड ये मोर किसी राइटिंग मोर अ ट्रिब्यूट टू फ्लोरेंस नाइटिंगेल sublime compassion in her heart light of caring in her hand noblest of noble damsel on earth cruising through the wound and sick with love of feminine gender tributes to her icon of humanity